वोल्टास फ्रिज का बल्ब है, कभी जल रहा है कभी नहीं जल रहा है। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आज का हमारे छोटे से ब्लॉग में। आज हमें फ्रिज का एक बल्ब देखने जिसमें बल्ब नहीं जल रहा है। लाइट दिए इसको हम लोग पहले से ही, कभी कभी जल रहा है कभी कभी नहीं जल रहा है। ठंडा कर रहा है हल्का हल्का, देखिए कभी कभी जल रहा है। ऐसे बुक में हल्का हल्का लाइट इसमें आ रहा है, ऐसा नहीं कि लाइट नहीं आ रहा है। कभी कभी इसमें लाइट आ रहा है, कभी कभी नहीं आ रहा है। बटन से भी हम एक दो बार चेक कर चुके हैं। बटन को भी ऑन करें तो ऑफ हो रहा है, ऑन करें ऑफ हो रहा है। चलिए मैं इसका एक बल्ब लाता हूँ, बल्ब बनाकर आपको दिखाता हूँ किस तरह चेंज किया जाता है। देखिए ये बल्ब है हमारे हाथ में, अब पेचकस है, इन्हीं दोनों से मैं चेंज करूँगा आपको। देखिए इसको पहले खोल लेंगे, खोलने के बाद थर्मोस्टेट जहाँ रहता है वहीं के पास आपको बल्ब मिलेगा। वोल्टास में होता है कि अंदर से आपको पूरा खोलना पड़ता है। देखिए आपको खोल के दिखाता हूँ, ये जो गैप दिख रहा है यहीं से आपको निकालना है। इसको आपको यहीं से खोल लेंगे। खोलने के बाद ऊपर एक लॉक दिया रहता है, लॉक से भी आप पूरा निकाल के बाहर ले जा सकते हैं। वही से मैं पूरा निकालूंगा, पूरे सेट को निकाल के मैं बाहर ले चलूँगा। बाहर ले चलने के बाद आपको निकाल के दिखाऊंगा किस तरह लगाया जाता है। पूरा बाहर ही इसको ले लूँगा मैं, फिर निकालता हूँ आपको बाहर। देखिए पूरा बाहर लेके आ गया हूँ मैं। बाहर लाने को दिखाता हूँ आपको। नीचे देखिए ये पुराना वाला है और नया वाला मैं निकाल लिया हूँ। पुराने वाले को पूरा बाहर निकालेंगे, नया वाला मेरा ये देखिए यहाँ पे हाथ में है। पुराना वाला निकालने के बाद नया वाला लगाएंगे। नया वाला पूरा अच्छी तरीके से फिट करने के बाद दिखाएंगे आपको कि लाइट जल रहा है। अब पुराना वाले से बेहतर नया वाला लाइट जलेगा हमारा। तो पूरा अच्छे तरीके से लगाने के बाद देखिए इसमें हम इसको प्लग करेंगे। इसका थिम्बल है उसमें इसको प्लग करेंगे। प्लग करने के बाद आपको चेक कराएंगे एक बार कि लाइट जल रहा है कि नहीं जल रहा है। आपने भी खुद चेक कर लें एक बार, हम दिखाते हैं आपको। लगा दिया लाइट में यहाँ से हम। लगाने के बाद देखिए लाइट अब जलने भी लगा इनका। देखिए अब उससे तेज़ लाइट जल रहा है, एकदम अच्छे से लाइट जल रहा है। अब हम इसको पूरे अच्छी तरीके से पैक करेंगे, जैसे पहले था वैसे हम इसको पूरा स्टेप बाय स्टेप इसको पैक करेंगे। आप इसको वीडियो को पूरे बने रहिए, देखिए किस तरह के इसको पैक किया जाता है। इसमें दो ऊपर स्क्रू दिए रहते हैं और इसके दो साइड में स्क्रू दिए रहते हैं। देखिए एक उस साइड दिया रहता है और एक इस साइड दिया रहता है। चारों स्क्रू को एकदम अच्छे से टाइट करने के बाद इसको फिर से हम दोबारा टाइट चालू करेंगे इसको, और कस्टमर को सेटिस्फेक्शन दे देंगे कि भाई देखिए आपका एकदम अच्छे से चलने लगा है। ऐसे ही चेंज किया जाता है वोल्टास फ्रिज का बल्ब। देखिए मिलते हैं आपसे अगले ब्लॉग में। जब रेटिंग रहल तब वो बतन की मशीनिया चेंज हुई तो पैसा